रसूल खुदा फरमाते हैं कि जो अल्लाह जिससे मोहब्बत करेगा वो तवाज़ो है, यानी डाउन टू अर्थ होना, शिकस्ता होना। तवाज़ो वही करता है कि वो जो दरख्त जिस पे फल लगे होते हैं, फ्रूट्स, वो झुकता है, वो अकड़ता नहीं है। जितना आपको अल्लाह देता है उतना इंसान को डाउन टू अर्थ होना चाहिए, झुकना चाहिए, तवाज़ो होनी चाहिए।